ये आप देख रहे हैं कि हमारे पास एक 4 जनरेशन का लैपटॉप है, लैपटॉप का बोर्ड है। 4 जनरेशन कैसे समझ में आ रहा है? तो ये PCH, छोटा वाला PCH देख के आपको समझ में आ रहा है कि 4 जनरेशन का है ना। तो ये बोर्ड हमारे पास आया था रिपेयर होने के लिए कहीं से। प्रॉब्लम क्या थी कि बोर्ड डेड था, ऑन नहीं हो रहा था। अगर आप अभी देखेंगे तो हमारा बोर्ड ऑन हो रहा है। ऑन कराओ भाई, है ना। पहले आप देख लीजिए इसका इनिशियल एम्पियर। अभी जब हमने एडाप्टर लगाया है इस पर, इनिशियल एम्पियर क्या ले रहा है? 0005, है ना। अब हम बोर्ड को ऑन करते हैं। बोर्ड हमारा ऑन हो गया, देख सकते हैं एम्पियर अच्छा खासा ले लिया। रही बात डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले भी आ चुका है। ये देखिए डिस्प्ले आ चुका है हमारा, करेक्ट। तो बोर्ड ऑन हो चुका है, डिस्प्ले आ चुका है। जिसका बोर्ड रिपेयर होने के लिए आया है वो वीडियो में देख के समझ जाइएगा कि हाँ उनका बोर्ड रिपेयर हो गया। अब समस्या ये आती है कि बोर्ड हमारे तक आया क्यों? तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि बोर्ड ऑन नहीं हो रहा था। किसी ने दिमाग लगाया, दिमाग लगा नहीं, उसने हमारे पास भेज दिया, है ना। अब भेज दिया तो अब क्या हुआ? बोर्ड तो रिपेयर हो गया। हमारा सर्विस चार्ज है, कितना सर्विस चार्ज भाई? 1200 रुपये ना। 1200 रुपये तो लेंगे। अच्छा, जिस बंदे ने भेजा, कुरियर से भेजा, 100 रुपये 150 रुपये कुरियर चार्ज लगाया होगा। फिर हम जो भेजेंगे उसमें भी 100-150 रुपये कुरियर चार्ज लगेगा। मतलब उस बंदे को इस बोर्ड का 1500 रुपये का कॉस्टिंग पड़ेगा, है ना। लेकिन अगर वो पर्सन चाहता 1 रुपये की कॉस्टिंग उनकी नहीं पड़ती, अगर वो थोड़ा सा ध्यान देते इस बोर्ड को रिपेयरिंग करने में, तो 1 रुपये का भी उनको कॉस्टिंग नहीं पड़ता। अब ऐसा क्यों? तो देखिए, जैसे कि मैंने बताया, बोर्ड आपका डेड कंडीशन में था, ऑन नहीं हो रहा था। 4 जनरेशन का बोर्ड है ना। प्रॉब्लम क्या थी? तो पहले आप प्रॉब्लम्स को मैं आपको समझाता हूँ यहाँ से। आप इसका इनिशियल DC एम्पियर देखिए क्या आ रहा है? 0005। जब हमारे पास आया, हमने जब इसका पावर बटन प्रेस किया तो इनिशियल एम्पियर कहाँ था? 005 से कहाँ गया? 0008, है ना। 0008। तो आप समझ सकते हैं जब भी इस तरह की बात आए कि जो इनिशियल एम्पियर था एडाप्टर लगाने के साथ और पावर बटन प्रेस करने पे वो थोड़ा सा ही आगे जाता है, तो प्रॉब्लम एक खास एरिया की होती है। हमें सबसे पहले उस एरिया को ही देखना होता है ना। अच्छा, जब भी आपके पास कोई बोर्ड आता है रिपेयरिंग के लिए, तो सबसे पहले क्या करना चाहिए सोनू चौहान? सोनू चौहान नहीं, अब्दुल, क्या करना चाहिए बताओ? फिजिकली चेक करना चाहिए। फिजिकली चेक करना चाहिए, मतलब बोर्ड को दाएं बाएं ऊपर नीचे भले आप 5 मिनट अच्छे से देख लो। जी सर। तो जिस बंदे ने रिपेयरिंग के लिए भेजा, अगर वो फिजिकली देखा होता तो हमारे पास नहीं भेजता ना। नहीं सर। उसकी गलती क्या थी? हाँ, फिजिकली उसने बोर्ड को नहीं चेक किया। और जैसा कि मैंने बताया कि जो इनिशियल एम्पियर है उससे थोड़ा सा ही आगे जाए अगर पावर बटन प्रेस करने के बाद, तो प्रॉब्लम किस एरिया की होती है? RTC की। तो आप देखिए, हमने देखा इसमें फिजिकली जो हमें प्रॉब्लम मिला, पहले तो देखो हम भी गए सिग्नल को चेक करने के लिए, है ना। सिग्नल चेक किया तो PM-SLP S3 S4 नहीं आ रहा था। तो PM-SLP S3 S4 नहीं आ रहा था, तो ऐसे भी हमारा ध्यान गया कि हाँ इसमें प्रॉब्लम क्या है? RTC सर्किट की। और जब हमने इसको थोड़ा सा फिजिकली देखा तो देखो हमारे पास प्रॉब्लम क्या मिला। देखिए, हमने इमेज ले रखा है, ये प्रॉब्लम थी। मतलब जिस बंदे ने हमें रिपेयर होने के लिए दिया, उससे पहले भी किसी और के पास ये रिपेयर होने के लिए गया था, है ना। अब उसने क्या किया नहीं किया आप देख सकते हो। प्रॉब्लम फिर से दिखाओ भाई, लाइट जलाओ। प्रॉब्लम ये थी, केवल यही प्रॉब्लम थी, हमारा काम भी इतना ही था। ये प्रॉब्लम क्या थी? तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर ये लगा लिया RTC क्रिस्टल, क्योंकि जहाँ से बोर्ड आया उन्होंने गौर से देखा नहीं, इस बोर्ड में RTC क्रिस्टल गायब था। अब किसने गायब किया? कस्टमर तो गायब नहीं करेगा। कस्टमर ने किसी और को बोर्ड दिया रिपेयर होने के लिए, पता नहीं उसके दिमाग में क्या आया क्या नहीं आया, उसने RTC क्रिस्टल क्यों गायब किया, किसी और बंदे को दिया, उस बंदे ने भी गौर से देखा नहीं। अब जाहिर सी बात है, जब वो क्रिस्टल ही गायब है तो बोर्ड कहाँ से ऑन होगा? फिर उन्होंने हमारे पास भेजा तो जो हमारा थंब रूल है उसके अकॉर्डिंग हमने चेक किया तो पता चला कि RTC क्रिस्टल गायब है। तो RTC क्रिस्टल लगा दिया, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो बताओ इस केस स्टडी से क्या शिक्षा मिली अब्दुल? जी सर, जब भी कोई बोर्ड आए तो सबसे पहले हमें उसे फिजिकली देखना चाहिए अच्छे तरीके से,
और उसको साफ करके अच्छे तरीके से चेक करके उसके बाद भी आगे बढ़ना चाहिए। हाँ, जी आगे बढ़ना चाहिए। हर कंपोनेंट्स को देखो, कहीं जी कोई सर। कंपोनेंट मिसिंग तो नहीं है, जी कुछ जला तो नहीं है, कटा तो नहीं है, फटा तो नहीं है। पहले आप इधर देखो, जी सर। फिजिकल लेवल पे ही अगर डायग्नोस हो गया जी सर। तो सर्किट लेवल पे तो जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी ना। जी सर, जरूर नहीं पड़ेगी। तो बहुत से बोर्ड ऐसे होते हैं जो जी। फिजिकल लेवल पे ही डायग्नोस हो जाते हैं। जी सर। और डायग्नोस हो गया तो फिर हमारा काम उस केस में इजी हो जाता जी है। सर। जो फिजिकली जो प्रॉब्लम दिखी पहले हम उसको सॉल्व करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।